बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू स्क्वेरा मोटर्स, हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका मेज़बान जुल्फ़कार स्क्वेरा। दोस्तों, ये गाड़ी है मित्सुबिशी मिनी कैब 660 सीसी इंजन है इस गाड़ी का। इस गाड़ी की सिर्फ मैं आपको इंजन का इस वीडियो के अंदर इंजन का साउंड वगैरह चेकअप करवाऊँगा। वैसे ये गाड़ी फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो इस गाड़ी की मुकम्मल तफसील के साथ वीडियो अपलोड हो जाएगी। आज की इस वीडियो में इस गाड़ी का इंजन चेक करवाता हूँ। दोस्तों, इस गाड़ी का जो मॉडल है 2012/2017 मॉडल है। इंजन का साउंड आपने चेक कर लिया, लेकिन इस गाड़ी का जो इंजन है वो डाउन है। मकसद के आपको असेंबली तब्दील करवानी पड़ेगी। मुकम्मल वीडियो कल अपलोड हो जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें।